अस्सलाम वालेकुम, आई एम रिशा फ्रॉम बिंग रिशा ब्लॉग। आज मैं बात करूँगी अबाउट एसके प्रोडक्ट्स मूडीज स्नैक फूड। बेसिकली ये मूडीज़ और डॉल्फिन स्नैक्स का फैमिली पैक है जो हम एज अ गिफ्ट भी यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आई लव देयर निम्को वैरायटी। ये काफ़ी यूनिक है जिसमें है पीनट मिक्स, किशमिश, बादाम एंड दाल मूंग। देन दे हैव ह्यूज स्नैक वैरायटी जिसमें कोई फूड कलर ऐड नहीं है, इसे इजीली सब खा सकते हैं। सो आई लव देयर प्रोडक्ट्स विद चाय। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।